हवाई जहाज की 3 सबसे खुफिया बातें जो आपको हैरान कर देंगी। आपको जानकर हैरानी होगी, चार्टर्ड प्लेन्स और कई सारी इंटरनेशनल फ्लाइट्स में पैसेंजर्स को दारू सर्व की जाती है, लेकिन लिमिट में। नहीं तो आप नशे में जाओ कॉकपिट में और पायलट से जाकर बोलो आज प्लेन थारा भाई उड़ाएगा, और प्लेन वाले बोलेंगे हम मरना नहीं चाहते, हम मरना नहीं चाहते। नंबर 2, भैंसे तोड़ते समय प्लेन के दरवाजे का खुलना लगभग असंभव होता है, लेकिन अगर गलती से भी ऐसा होता है तो अंदर बाहर के असामान्य दबाव के कारण सारे यात्री हवा में उड़ जाएंगे, और अब तो आयरन मैन भी नहीं है कैच करने के लिए। नंबर 3, शायद आपको ये बात पता नहीं होगी, लेकिन प्लेन के टॉयलेट डोर अंदर से लॉक होने के बावजूद बाहर लगे सीक्रेट बटन से खोले जा सकते हैं, लेकिन आप इसे ट्राई मत करना नहीं तो